हेलो स्मार्ट वालों, मेरा नाम तोमेश्वर साहू है और आज हम लोग एक ऐसे पेरेंट्स से मिलने आए हैं जिनके बच्चों को कुछ दिन में से एक सप्ताह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। क्या प्रॉब्लम था भैया बताएंगे। भैया छोटी कहाँ से दिख छोटू छोटी कहाँ से तो ये हम लोग का नरिश का कप सिरप है जिसको यूज़ किया और आज बहुत अच्छा ठीक हो पाया है। तो मैं बाकी लोग को भी मैं बोलूँगा कि नरिश हमारा कप सिरप उनको रेकमेंड करें। बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस।